سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاء فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن أعد فأولئك أصحاب النار هم فيها يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد
مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم مکرم سامعین حضرات و خواتین دوستو بزرگو اور عزیز نوجوان ساتھیو میں نے تھوڑے سامنے اللہ رب العزت دی مقدس کلام قرآن مجید فرقان حمید دے وچوں کچھ حصہ تلاوت کیتے دعا فرماؤ کہ اللہ رب العزت میرے کو دا صحیح صحیح معنی اور مفہوم بیان کرن دی توفیق عطا فرمائے اور اکڑ بعد اللہ رب العزت فریقین کو اوندے ہوتے عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے کئی جو مانگن سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا تذکرہ چلا آ رہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا جبڑا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی دعوت دا تذکرہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی شان مقام اور مرتبے اور عظمت دا تذکرہ تقریباً گزر چکے عرض ایک ہی دا ہے کہ اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا جیرا مقام اور مرتبہ بڑھائے او اللہ نے کہیں پہ دا مقام اور مرتبہ بڑھایا نہیں آسمانا دے اتے نا احمد اور زمین دے اتے محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم احمد اور محمد دا مانا اور تشریح بھی گزر چکے چلو مختصراً احمد اس واسطے نا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا آسمانا دے ہوتے عرش دے ہوتے کہ احمد دا مانا ہے بہت زیادہ تعریف کرانا اللہ اللہ رب العزت دی بہت زیادہ تعریف کرانا اللہ کہ جتنی تعریف اللہ رب العزت دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیتی ہے اتنی تعریف ساری مخلوق رل کے بھی نہیں کر سکتی اور زمین دے اتے محمد نام اس واسطے ہے کہ جتنی تعریف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی تھئی ہے اور تھیندی پئی ہے اور تھیسی راندی اتنی کہیں پئی پیغمبر دی بھی تعریف اتنی تھئی یا کہیں کیتی نہیں
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी सीरत दे कई पहलू हैं, मुख्तलिफ पहलू हैं, उन्दे विचो एक पहलू कुछ गुजर चुके हैं। एक ए पहलू है कि अल्लाह दे पाक पैगंबर हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी और अपने जान निसार सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन और अपनी क़यामत तक आवण वाली उम्मत कोई अल्लाह रब्बुल इज्जत दे राह दे अंदर खर्च करन दा हुक्म जारी कीते। किसी रत दे कई पहलू है ना, और उन्दे विचो ए भी है कि अल्लाह दे नां दे उते भी जो कुछ अल्लाह ने रिज़्क अता कीते खर्च करने और दित्ता है अल्लाह रब्बुल इज्जत दा है, खर्च तुसा करे सो और सवाब भी थारे नामे अमाल दे अंदर लिखावे सी। अल्लाह दे पाक पैगंबर हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने सखावत करण वाले हैं, सखी हैं कि अगर कोई चीज घर के अंदर आ गई है तो अव्वल तरजीह उन्होंने जान निसार होते हैं। मुख्तलिफ वाकिए आदि से मुबारक के अंदर मौजूद हैं। गालिबन हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हो मुख दी वजह कोलो निढाल है, जिवे मस्जिद और राह खड़ा आंदे उठाई बेहोश पाए हैं। बाद सहाबा किराम रजी अल्लाह तआला अन्हुम अजमाइन ने समझे कि शायद इन्हों को कोई बीमारी होनी है, तो गर्दन भी दबे दे रहा है, होश की हालत के अंदर आते मेरा लंघते उन्हें को मसला पूछते हैं भाई समय जो ऐसी जो इन्हों को भुख से प्यास सताया हो। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए न सारे गुजरते रहे, अल्लाह दे पाक पैगंबर हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयन मस्जिद नबवी दी तरफ जेरे आयन तो ना मसला पूछे अबू हुरैरा ने, अल्लाह दे रसूल समझ गए कि ये भूखे है। करी नियर क्यास बोलो, अल्लाह दे पाक पैगंबर घर गए पूछो ने कोई चीज है खावण पीवण दी। हालांकि इमाम अंबिया शफीउल मुज़निबीन सरवरे कायनात मुहसिने कायनात हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ओ पैगंबर हैं के जिन्हां दे घर दे अंदर महीना महीना डोडो महीने बाद नहीं बलदी होती। पुछ दिन अज़वाज़े मुतहरात दे कोलो रज़ी अल्लाह ताला अन्हुन्ना अजमाई कोई शाय हे खावन पीवान दे, उना के हिक प्याला दूध दा मौजूद है, खीर दा हिक प्याला मौजूद है, जाग ना हो। अल्लाह दे बाग पैगंबर बाहर हिक प्याला खीर दा घेना है, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सदेन तालिया अबा हुरैरा और त्याब हो रह रहा वन ओ सुफे वाले दरवेशा को सारे गिना जितने असहाबे सुफा है ना जेरे रांधे पाए गरीब किस्म दे सहाबा कराम उन्होंने को सारे गिना
मैं सर गिनाया के अल्लाह दे पाक पैगंबर मेरे हाथ दे अंदर वो प्याला लिते थे आखे इना को पहले पिला। भाई मैं तो ये समझा ही कि शायद मेरे को ज्यादा भूख और प्यास लगी है, पहले मेरे को हुक्म जारी करे सन। अल्लाह दे रसूल वरमा इना को पिला वेंदा पिला वेंदा है सारा को तरतीब वार मैं पिलेंदा। इधर ही होण बाज रिवायतां दे अंदर आंदे अरालामा मसीह खान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते होंदे हैं हजरत अबू हुरैरा अपने खुरिया चाह के उन्हें गुजरे वो पीवन लगते हैं ना आदमी बस कर यानी मतलब मुक वजह को प्याला है। अल्लाह दे रसूल आदे ना ना पीवन दे रज के पीवन दे मेरे सारा पी गिदा। अल्लाह दे पाक पैगंबर फरमाए हां अबू हुरैरा पी दो पींदे या रसूल मैं राज गया। अल्लाह रसूल पिया पी या रसूल अल्लाह मैं राज गया। ऊकण बाद अल्लाह दे पाक पैगंबर हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद पीता। ये तरीका पीर और मुरीद दा होना चाहिदा है, पहले अपने मुरीदा को बाद दे अंदर खुद। और दूजा मसला ऐसा बेथिया कि अगर सही माने दे अंदर मोमिन मुसलमान मुवहिद इंसान है उंदा झूठा पाक है उंदा झूठा पलीत ये शिरक भी नहीं कराना है। आदे ने ई पीते चाहते माए इंदा झूठा पीवण वास्ते तैयार या झूठा पी तुम तो ये थी वैसी थे ओ थी वैसी थे फलां थी वैसी थे या थी वैसी यू थी वैसी पहुंची वे दौरे जहलियत दे अंदर नजरिया आई। आज इन ख्याल कराए कि जेरे उठ को खारिश लगी हुई है ना बाकी उठा च ना वन डिवाए क्यों भाई लगा गया तो उन्हें च खारिश वाड़ वैसी। अल्लाह दे रसूल फरमाए कोई भी बीमारी तादी नहीं होती ही कंडू जे को नहीं लगती। अल्लाह दे पाक पैगंबर फरमाए ये दसाओ जेरे ऊंट को बीमारी आई वो कह लाइए हाई अल्लाह दी जात लावण वाली है। अगर वो बीमारी न देवे सारी दुनिया च जोर ला लवे कोई कह को बीमार कर सकदा। बरा अल्लाह दे पाक पैगंबर ने एक प्याला घर के अंदर खीर का मौजूद है वो भी सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला नु मजमईन दे अंदर के की दोने तकसीम कर दी दोने इतने सखीन ए भी अल्लाह दे पाक पैगंबर दी एक सीरत दा पहलू है। इस वास्ते तो अल्लाह दे पाक पैगंबर फरमाए अस्सदका तो रद्दुल बला मेरा सदका खैरात है ना ये मुसीबतां और परेशानियां को दूर करने वाला है। रद्दुल बला परेशानियां मुसीबतां उन्हें को दूर करने वाला है। तू और मैं तो है शर्त ले दे आए अगर एक काम थिया इवे तो इवे करे सा। हालांकि अल्लाह दे पाक पे अंबर फरमाए वक्तन फवक्तन जितनी हिम्मत और ताकत है खर्च करें दा रहे लेकिन ख्याल करी शैतान ते को आकसी आ हा अगर तैं खर्च कीता वरी मेहनत नाल वरी मशक्कत नाल तैं कमाए ते इंदे विचों एक रुपया या दह तैं खर्च कीते तेरा माल घट वेसी ओ ते को फकर दे वसवसे और ख्याला सटे सी। अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद कुरान दे अंदर फरमाए के फरमाए अश्शैतानु यईदुकुमुल फक्र व यअमुरुकुम बिल फहशा अश्शैतानु यईदुकुमुल फक्र व यअमुरुकुम बिल फहशा वल्लाहु यईदुकुम मग़फ़िरतम मिन्हु व फ़ज़ला वल्लाहु वासिउन अलीम। ओ इंसाना जिरे खर्च करन लग से शैतान ते को अक्सी ख्याल करी वड़ी मेहनत मशक्कत नाल वड़ी तकलीफ नाल वड़िया मेहनत करके
वरिया मजदूरियां करके इना को के पता कितना भुख ते प्यास बर्दाश्त करके धूप बर्दाश्त करके तय कमाए हुण इतना कमावण कण बाद हुण अल्लाह दी तरफों हुक्म बयान दे तय खर्च जा कीता ता माल घट वेसिया माल के वेसिया घट वेसिया ख्याल करी खर्च ना ब्या करी हालांकि ओ जात जेरी जात ने माल अदा कीता ओह जात ने मोमिन इंसान दी हिक सिफत दा तज़करा कीता बाज मकामात दे उत्ते आंदे मुत्तकी इंसान दी निशानी अलामत दा तज़करा कीता कि हिक निशानी ए वा मिम्मा रज़कना हुम युन्फिकून अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जेरा माल उन्हां को अता कीते मिम्मा रज़कनाहुम युन्फिकून उहदे विचों अल्लाह दे नां दे उत्ते खर्च करेंदे न क्यों इस वास्ते कि माल लिता या उहदा ए तां खर्च भी उहदे नां ते होना चाहीदा ए जेरा एहसान करे शुक्रिया भी उहदा अदा करना चाहीदा ए ए तां अगर एहसान कोई करे शुक्रिया अदा दूजे दा वांग इंसान करे तां उह को आदन यार ई कदर मेरी नहीं कीती इन्ना कदरा इंसान ए मैं दी जरूरतां पूरियां कीतियां खावण दा दित्ते पावण दा दित्ते पीवण दा दित्ते इंदे बाल ते बच्चे भुख ते प्यास कण पै मरदे आएन मैं दी हर जरूरत पूरी कीती ए अपने हत्था के मेरे बालां दे पावण दे कपड़े कांजैन मैं ई गोडे छोड़ैन मेरे बालां दे खावण दा कांजई मैं ई कुता दा कर छोड़े दे छोड़े हर इंदे दुख दे सुख दे अंदर मैं शरीक करियां हुण देख ता सही हुण मेरे एहसान दी कदर किंज कीती एस ओ गुण दूजे दे वदा गांदे तरीफा दूजे दियां वदा करें दे आदे यार इंदा अल्लाह भला करे मेरा शुक्रिया दा निसकी दा हर एक इंसान अक्सी कितना ना कदर इंसान है ना शुक्रा इंसान है ना कदरा इंसान है कि को हर जरूरती दी पूरी ता फिलाने आदमी कीती है ते शुक्रिया दूजे इंसान दा वदा अदा करें दे अल्लाह रब्बुल इज्जत भी इंसान दा यो शिकवा करें दे ओ इंसान जरा देखता सही तेरे को खावण दा मैं दिता पावण दा मैं दिता पीवण दा मैं दिता चलण ते फिरण दी हिम्मत ते ताकत मैं ते को अदा कीती हत्ता के मां दे पेट दे अंदर 9 महीने तेरी खुराक दा इंतजाम मैं खुद अल्लाह ने कीते अजण तू बहर ना वे आया पहले मैं तेरी खुराक दा बंदोबस्त तेरी मां दे सीने दे उते घर छोड़े अजण तू बोलण दा ना वे जरण तू बोलण ते टुरण फिरण दी ताकत वी अजण तेरे अंदर नहीं मैं अल्लाह को ता पता है जेरे वडा थी सी इको ई दूध गण ज्यादा भूख ते प्यास ने सतावणे आखिर मां दी वी हद मुकर्रर है दूध पिलावण दी ए मां भी आखिर को अपने सीने कण पर ते कर छोड़े सी हालांकि वह प्यारे औलाद दे मां को लोरियां ही बैठी रहती होंदी और जिंद वती पई होंदी है लेकिन जेरे शरीयत दी हद मुकर्रर दे उतियां दी है वह मां वदियों को जुदा सीने कण करे दी होंदी है अल्लाह रब्बुल इज्जत दी तरफ ऐलान हो दे ओ इंसान परेशान होवण दी जरूरत नहीं हां मैं जो खणा मैं उठा भी तेरा खुदा अजान तो तेरा वजूद दुनिया दे अंदर नहीं आया मां दे पेट दे अंदर मौजूद आवे सारियां जरूरतां तेरियां मैं पूरियां कीतियां ना हुण थोड़ा टुरण दा थी गए मां तते कुछ जुदा कर छोड़े लेकिन मैं इहो जिया खुदा नहीं अजान तू दुनिया दे उते ना मैं आया मैं दुनिया दे उते यो जया अनाज ते खल्ले ते फल ते फरूट पैदा कीते ना ओ इंसान तेरी मैं हिफाजत दे खातिर तेरी खुराक दे खातिर ते को जीवन दे ढंग सिखाए मैं
मैं तेरी हर जरूरत पूरी की थी, इस वास्ते की थी कि वजह थी वे तो पहले ही दे खुराक दा इंतजाम मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत कर लेवा। ये खांदा वंजे ते मेरे गुण गांदा वंजे, तारीफा मेरिया करेंदा वंजे, उड़ी निशान डसा ओ एक ओ है टाइम जरन तेरा नाम निशान कां जाई, एक ओ टाइम है जरन मां दे पेट दे अंदर आवे नौ महीने तकरीबन, उथाई मैं बंदोबस्त कीता जरन मां दे पेट कण बहराए खुराक दा इंतजाम मैं कीता, जेरी हद मुकर्रा रहे दूध पिलावण दी उकण बाद मां ते कुछ जुदा कर छोड़ा, हर जरूरत मैं तेरी पूरी कीती, लेकिन हुण इंसान लसा मा कर कब रब्बे कल करीम, हुण जो मुंह जाके दूजी तरह प्यावेंदे ख्याल करियो इंसान, जिथा मैं जरूरत पूरियां कीतियां हुण भी तेरी जरूरत दे खातर, तेरी जरूरत को पूरा करण दे खातर हर चीज मैं तेरे फायदे वास्ते पैदा कीती है, जितनी भी हलाल रिज़्क क्यों नहीं, हराम जानवर भी क्यों नहीं, ओ भी बास तेरे फायदे वास्ते, क्योंकि बाज हो जिन्हां ते सवारियां पिया करे ने हलाल इन ते बाज खांदा पए, मैं तेरियां जरूरतां पूरियां करण दे वास्ते पैदा कीतियां, इस वास्ते इंसान हुण ख्याल करी जेरा मैं माल ते गुदा कीते ता खर्च भी मेरे नां दे उते करे। हां हां मैं जानदा तेरे दिल दे अंदर ता फिकर है कि अगर तैं खर्चा कीता शैतान भी तेरे दिल दे अंदर बस विसे पिया सटें दे, यार आज तेरे कोल जमा पूंजी मौजूद है, अगर अल्लाह दे नां दे उते तैं खर्चा कीता, तेरी औलाद आज छोटी है कुछ जरूरत है वत वड़ी थी सी कुछ जरूरत वध वणनी है, आखिर तैं दे शादी भी करनी है, खुशी भी है गमी भी है, तैं अगर राह अल्लाह दे राह दे उते खर्चा कीता वत किवें वदा जरूरत पूरियां करे से। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाए इंसान अज़र देखता सही, ला तक तुलू औलादकुम खशियत इमलाक नहनो नरज़ुकुहुम व इय्याकुम इन्न कत्लहुम कान खितअन कबीरा। आय अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाए पंद्रहवां सिफारा है, ये फरमाए ला तक तुलू औलादकुम खशियत इमलाक, इस वास्ते इंसान भुख दे डर दे वजह कोलो इहो जे मनसूबा बंदिया पैदा ने बच्चे दो ही अच्छे इहो जे कर करके बे ज्यादा उसे न महंगाई दे दौर है, कितों खासो किवें कमासो किवें बेसो किवें के करे सो, जरूरत वध वजड़िया न है, इस वास्ते ना हो से नितने ते ना जरूरत बस है। कुरान दे अल्फाज से गौर कराए, अल्लाह ने पहले ही जवाब रे दीते है, पहले ही शायद इजाला कर छोड़े ई शुभा दा जेरे इंसान दे जहन दे अंदर शैतान ने वसवसे सटने न ख्याला सटने न, भई यार एडिया जरूरतां वध वेसे न, वध कितों पैसा घिनड़ी कितनो इतनो माल घिनड़ी, अल्लाह पहले ओंदा इलाज और पहले ओ शुभा दा जवाब दे छोड़े, के फरमाया ला तक दोलो औलादकुम खशियत इमलाक। ओं दौर दे अंदर ता अपने हथा नाल अपनी मासूम बच्चे को जिंदा दर गौर कर छोड़ेंदे हैं, एक तो जहन के अंदर यह होंदा है कि कोई मेरा जवाई बनसी ए आर दी गाल है, भाई मैं करे ये नहीं सोचा कि आखिर जेरी मेरी जाल ये तो कहीं दी दी है ना, मैं सोचा इस वास्ते क्योंकि मुशरक दा अकल नहीं होंदा, ये नहीं सोचा इस वास्ते बच्ची हो सी नहीं, बच्चे थोड़े हो से ना इतना मेहनत मशक्कत न करनी पौसी, और दूजा भाई बिल्कुल बंद करवा दो, इस वास्ते ना हो सन ते ना इड़ा खर्चा वसी। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाए जरा दे हो सही, ला तक तोलो औलादकुम खशियत इमलाक, अपनी औलाद को ई भुख दे ब्याज दे डर दी वजह को लो कतल ना करो, ये कतल करो ने ना मन ये कतल दे मौत आ दे फे, इस वास्ते फुकाए करम लिख दे ना हिक ता है इरादा है कतल, ही कतल करना ही कतल दा इरादा कीते सी, अगर यो जहां आला इस्तेमाल कीते सी जरा कतल च इस्तेमाल थी दे तो वो ही कतल दे दर्जे दे अंदर आंदे। ला तक दोलो औलादा को खशियत इमलाक, अल्लाह दे पाक पैगंबर
हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ओ लोगो, यो जई औरत नाल निकाह करो, शादी करो, जेरी बच्चे ज्यादा जावे। अल्लाह दिमाग पे अमर फरमाए, बच्चे ज्यादा, और कहे को केरा पता ही औरत बच्चे ज्यादा जावने ने के जावने, ओ खानदान को देखो, ओ खानदान दे हिसाब नाल देखो। अल्लाह दे पाक पैगंबर ने फरमाया, ऊ औरत नाल शादी करो जेरी बच्चे, अल्लाह दे रसूल फरमाया, ते उम्दी दा हाल कह रहा है और गौस हो जाओ, बच्चे एडू ही अच्छे। हालांकि दौर होए जेरे खावण पीवण दा भी बहु घाट आई, अल्लाह दे रसूल तो दौर दे अंदर फरमाया था खावण पीवण दा की है घाट आई। अल्लाह दे पाक पैगंबर फरमाए, इहो जई औरत नाल शादी करो जेरे बच्चे ज्यादा रेवे। और अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाए, ला तक्तुलु औलादकुम खशियत इमलाक नहनो नरजो को हुम। इता कुरान दे अंदर के फरमाए, अल्लाह कुरान दे लफ्जा दे गौर करने, नहनो नरजो को हुम। हां अल्लाह दे पाक पैगंबर क्यों फरमाया, यो जई औरत नाल शादी करो जेरी बच्चे ज्यादा देवे। अल्लाह दे पाक पैगंबर फरमाए, ताके कल क्यामत निवार मैं सारे पैगंबरां दी उम्मतां दे उत्ते फखर महसूस करां कि मेरी उम्मत ज्यादा है, मेरी उम्मत के ज्यादा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाए, सब गण पहले जवाब यो दिता के शैतान ते को ए वादा दे सी, तेरे जहन दे अंदर सड़े सी कि अगर ज्यादा हो गए खासों पीसों की वे गुजरान तंग थी वे सी, है गुजरान के थी वे सी तंग थी वे सी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पहले जवाब दिता, नहनो नरज़ुकुम हुम व इय्याकुम, नहनो नरज़ुकुम, ओ इंसाना, नहनो हम ही ने नरज़ुकुम, उनको रिज्क देना है। रिज्क के पहले अल्लाह ने जवाब उन्होंने दिता जेरे हाले तक वो जेरे जहन दे अंदर इंसान दे अंदर इतने थाए तक खासो पे सोके वे नहनो नरजो को हुम। अल्लाह पाक फरमाते हैं, नहनो नरजो को हुम, हम ही ने उनको रिज्क देना है। हाय असाई ओ इंसान, जहन दे अंदर ये ना बयाने कि मैं खा सका मासा किवे, जरूरत बद वैसे न, इस वास्ते औलाद इतनी नहीं होनी चाहिए। अल्लाह पाक फरमाते, नहनो नरजो को हुम, तू रोजी दसा मैं नए असा उना को रिज्क दे सो, नहनो नरजो को हुम व इय्याकुम, ते कोई ता असा पाई लेंदे आए। हाय पहले उन्हां दा तज़किरा फरमाया जी दे बारे दे अंदर इंसान दा ज़हन वेंदा आई कितने बच्चे थे गए तो बात किसो कासो पेसो वही याकुम ते कोई ता रोजी है असफेदा जो के थे ते को रोजी भी ता सफल लेने आए। इस वास्ते अल्लाह रब बोलिया फरमाए, इंसाना शैतान ते को ए वादे ने सी ख्याल करें ख्याल करें, हाँ अल्लाह दे राह दे ते खर्च ना पिया करें, अगर करे से ता वात तेरा माल घट वे सी आ फकीर बन वे से खुद वत के कण वदा मंगदा पिनसाओ से अय्यामुरुकुम बिल फहशा ते को बुराई दा हुक्म ने वणे सा क्योंकि जेरे माल ने आवणे वत इंसान दिया खैशा वत वणनी है ना कई किस्म दे वहम ते गुमान ते ख्याल आसे ना वत तो बुराई दे अंदर लग वे से। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाए, मेरे राह दे ते खर्च कर, ओ उवे खर्च कर जेरे सहाबा इकराम रजी अल्लाह तआला नु मजमईन, हालांकि अपना खावण दा नहीं होंदा पीवण दा नहीं होंदा पावण
ਮਰਦਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਅਗਰ ਫਕੀਰ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਗਏ ਤਾਂ ਖਾਲੀ ਵਾਪਸ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਟੋਰਾ ਨਹੀਂ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਵਾਕਿਆ ਮਸ਼ਹੂਰ ਏ, ਬਾਰਾਂ ਸੁਣ ਚੁੱਕੇ ਹੋ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਹਜ਼ਰਤ ਫਾਤਮਾ ਤੋਂ ਜ਼ਹਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਦੇ ਰੁਖਸੀ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਾਇਆ, ਇੱਕ ਜੋੜਾ ਬਣਵਾਇਆ ਗਿਆ। ਜਿਹੜੇ ਜੋੜਾ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਇਆ, ਸ਼ਾਮ ਕੋ ਇੱਕ ਦਸਤਕ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਫਕੀਰ ਨੇ। ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਗਏ ਤਾਈ ਫਕੀਰ, ਉਹ ਆਖੇ ਮੇਰੀ ਬੱਚੀ, ਉਹਦੇ ਪਾਵਣ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਮੌਜੂਦ ਖਾਨੀ ਵੱਜਦੇ ਹੈ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਜਿਹੜੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਗਿਆ ਈ, ਹਜ਼ਰਤ ਫਾਤਮਾ ਤੋਂ ਜ਼ਹਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਨੇ ਭੇਜਿਆ ਈ ਕਿ ਵੰਨੋ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੌਣ ਏ, ਜਿਹੜੇ ਖਾਦਮ ਜਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਹਸਨ ਜਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁਮਾ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਆਈ। ਵਾਪਸ ਆ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਫਾਤਮਾ ਕੋ ਦੱਸੇ ਦੇਣਾ ਕਿ ਇਹ ਹਾਲਤ ਉਹ ਸਹਿਲਤਾ ਦੇ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਉਣ ਦੇ ਕਾਂਜੀ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਕੋਈ ਅਗਰ ਜੋੜਾ ਏ ਤਾਂ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਉਹ ਬੰਦੀ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਆਦੀ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਅੱਬਾ ਜਾਨ ਨਵਾਂ ਜੋੜਾ ਬਣਾ ਕੇ ਘਿਨਾ ਏ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਸੇ ਬੇਤਨ ਕਰਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਪੁਰਾਣੇ ਕੱਪੜੇ ਲਾਹਣੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਉਹੇ ਦੇ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ। ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਉਹ ਕਲਾਮ ਮੌਜੂਦ ਹੋਈ ਕਿ ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਨੇ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ। ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਇਹ ਹੁਕਮ ਜਾਰੀ ਫਰਮਾਇਆ, ਖਿਆਲ ਕਰਿਓ ਇਨਸਾਨ, ਲਨ ਤਨਾਲੁਲ ਬਿਰਰਾ ਹੱਤਾ ਤੁਨਫਿਕੂ ਮਿੰਮਾ ਤੁਹਿੱਬੂ ਵਮਾ ਤੁਨਫਿਕੂ ਮਿਨ ਸ਼ਈਅਨ ਫਇਨਨਾ ਅੱਲਾਹ ਬਿਹਿ ਅਲੀਮ। ਲਨ ਤਨਾਲੁਲ ਬਿਰਰਾ ਹੱਤਾ ਤੁਨਫਿਕੂ ਮਿੰਮਾ ਤੁਹਿੱਬੂਨ। ਉਹ ਲੋਗੋ ਹਰਗਿਜ਼ ਸਾਨੇ ਕੀ ਗੁਨੀਵੇ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੇ, ਕਤਨ ਨੇਕੇ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਇਹੋ ਜਿਹਾਂ ਜਰਨ ਆਵਣੇ, ਉਹ ਨੇਕੀ ਨੇਕੀ ਨਹੀਂ ਬਣਨੀ। ਹੱਤਾ ਤੁਨਫਿਕੂ ਮਿੰਮਾ ਤੁਹਿੱਬੂਨ, ਜਬ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਦ ਪਸੰਦ ਏ ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖਰਚ ਨਾ ਕਰੋ। ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਏ ਦਿਲ ਕੋ ਪਈ ਲੱਗਦੀ ਏ, ਜਰਨ ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖਰਚ ਕਰੇ ਸੋ ਇਹ ਨੇਕੀ ਕਰਾਉਣੇ। ਹਾਏ ਇਹ ਕੀ ਕਰਾਉਣੇ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਲਿਖਦੇ ਨਾ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਲਿਖਦੇ ਨਾ, ਮਾਲ ਖਰਚ ਕਰਨ ਬਹੁ ਔਖਾ ਹੈ। ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਇਨਸਾਨ ਅਗਰ ਇਨਸਾਨ ਬਿਮਾਰ ਹੁੰਦੇ ਉਹਦੇ ਅੱਲਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ, ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਿਹਤ ਤਾਂ ਚੰਗੀ ਤੋਈ, ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਿਹਤ ਮਿਲ ਪਈ, ਇਤਨੇ ਸੌ ਨਫਲ ਪੜ ਸਾਂ, ਇਤਨੀਆਂ ਨਫਲ ਹੀ ਪੜ ਸਾਂ, ਇਤਨੇ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖੇ ਸਾਂ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤਾਂ ਉਵੇਂ ਵੀ ਕਰਨੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਨਫਸ ਇਨਸਾਨ ਆਪਣਾ ਮਾਰਨੇ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਸਹੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਹਿੰਗ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨਾ ਫਟਕੜੀ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨਾ। ਇਤਨਾ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖ ਸਾਂ, ਨਫਲੀ ਪੜ ਸਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਖਿਆਲ ਕਰੇ ਇਹ ਨਜਾਇਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਨੇ ਜੇ ਕੋ ਤਾਕਤ ਮਾਲ ਅਲ ਦੌਲਤ ਅਲੀ ਅਤਾ ਕੀਤੀ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਇੱਕ ਗਰੀਬ ਏ, ਬਿਲਕੁਲ ਗਰੀਬ ਏ, ਉਹਦੇ ਆਪਣੇ ਖਾਵਣ ਪੀਵਣ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਨਫਲੀ ਬਣਨਾ, ਰੋਜ਼ਾਂ ਦੀ ਮੰਨਤ ਮੰਨਣਾ, ਜਾਂ ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਇਹ ਕੰਮ ਥੀ ਵਜੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਤਨੇ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖ ਸਾਂ, ਇਤਨੇ ਨਫਲੀ ਪੜ ਸਾਂ, ਇਹ ਗਰੀਬ ਇਨਸਾਨ ਵਾਸਤੇ, ਮਾਲਦਾਰ ਇਨਸਾਨ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਮੰਨੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਇਤਨਾ ਮੈਂ ਰੁਪਿਆ ਖਰਚ ਕਰੇ ਸਾਂ। ਇਹ ਪਤਾ ਹੀ ਤਾਂ ਲੱਗਣੇ ਨਾ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮਾਲ ਅੱਲਾ ਤਾਂ ਇਤਨਾ ਕਰੇ ਅਤੇ ਉਹ ਵੱਧ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਵੀ ਤਜਰਬੇ ਵਾਲਾ ਨੇ ਤਜਰਬਾ ਕੀਤੇ ਔਰ ਲਿਖੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਡਾਕੂ ਔਰ ਚੋਰ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਉਸ ਵਾਸਤੇ ਹੈ ਨਾ, ਔਰ ਉੱਥਾ ਹੀ ਹੈ ਜਿੱਥਾਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਰਚ ਨਾ ਥੀਂਦਾ ਹੋਵੇ। ਇਨਸਾਨ ਜਾਨ ਛੁਡਾਉਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਆ ਕੇ ਇਤਨੇ ਰੋਜ਼ੇ ਇਤਨੇ ਨਫਲੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨੂੰ ਤਾਕਤ ਔਰ ਹਿੰਮਤ ਕਹੇ ਇਹ ਵੱਧ ਵੀ ਅੱਲਾ ਰੱਬ ਬਾਜ਼ ਲਿਖਾ ਗਏ ਲਿਖਣ ਲਿਖੇ ਤਫਸੀਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ, ਵਾਕਿਆਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ, ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਨੇ ਇਹਦੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਗਰ ਇਹ ਚਾਹੇ ਭੇਜੇ ਹੈ ਨਾ, ਆਏ ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਇਹ ਸਬਕ ਸਿਖਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਨਾ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਸਬਕ ਇਹ ਹਾਸਿਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਹ ਆਖਿਆ ਯਾ ਅੱਲਾ ਅਗਰ ਇਹ ਮਾਲ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਬਚ ਗਿਆ ਨਾ
ते रिहाई या जितनी फरसा ए तेरे नाम दे उते गरीबा मस्कीना तकसीम करे सो लेकिन लिखण लई दे रा दिन इना दी हालत वद वे अल्लाह ए बच वजे ना डाकुआ कान इना चोरा कान इना को नजर मेरा माल दौलत ना आवे इतने नफली पड़सा इतने रोजे रखे सा लेकिन ए चीज इंदे वास्ते ए गरीब वास्ते कि जे इंदे कोल माल दौलत दी ताकत और हिम्मत नहीं ओदे वास्ते एक अगर मुसीबतों के अंदर परेशानी के अंदर दुख के अंदर तकलीफ के अंदर अगर फंस गए ताके या अल्लाह मेरी मुसीबत दुख और परेशानी दूर चा कर या अल्लाह तेरे नाम दे उते इतने नफली पड़सा इतने रोजे रखे सा अगर जे को अल्लाह ने माल और दौलत आली ताकत अता की है ओदे वास्ते ये चीज पवावण की ताकत नहीं रखता उन्हें डा गरीबा मस्कीना को हूं वह गरीब वास्ते जरा कसम त चा खड़े लेकिन हूं त्रोड़ खड़े उन्दे वास्ते रोजे रखोड़े ये नहीं कि माल दौलत उन्दे कोल मौजूद है ते ओ आखे बस रोजे चा रख सा रोजे चा रख सा उन्दे वास्ते हुक्म नहीं उन्दे वास्ते ओ माल खर्च करोड़ है डा गरीबा को खवावे या अगर पवावन दी ताकत हिम्मत है उतने कपड़े पवावे ये जेरे रोजा दा हुक्म है ये गरीब मस्कीन वास्ते जेंदे कोलो इतनी हिम्मत और ताकत नहीं वो मालदार पहले पया दे या अल्लाह मुसीबत दूर चकार मैं इतने नफले पड़सा इतने रोजे रखे सा ना ना इन्हा चीजा नाल नहीं और ना तेरा नफ्स ही तो खत्म होने ये पता ता लगने जेरे अल्लाह दे राह दे अंदर प्यारी चीज के करे से खर्च करे से लंदन आलुल बिर्रा हत्ता तुन्फिकू मिम्मा तो हिब्बोन है कुरान के अंदर क्या अल्फाज है चौथा सिपाही दा मुंड है ना है हरगिज नेकी नहीं बननी जब तक मिम्मा तो हिब्बोन मिम्मा तो हिब्बोन जब तक अपनी प्यारी शाय अल्लाह दे राह दे अंदर खर्च ना करे सो हुण खुद अपने असा गरीबा ने अंदर जाके देखो असा कि प्यारी खर्च करें ओ जेरी बिल्कुल रद्दी अल्लाह दूजे मकाम दे उते त्रीजे सिवारे दे अंदर ओही तज़करा जरूर कीते है इयो जेही चीज जेरी खुद घिनण वास्ते इंसान तैयार नहीं अल्लाह दे राह दे अंदर भी खर्च ना कर जेरी खुद गिनन वास्ते तैयार नहीं रद्दी इो जी चीज अल्लाह दे राह दे उते भी खर्च ना कर ओ चीज खर कर मेरे प्यारी अगर खर्च करे से अल्लाह रब्बुल इज्जत के फरमाए वातों दा बदला अल्लाह रब्बुल इज्जत ने केरा अता करने इंसान को मसलुल लजीना युन्फिकूना अमवालहुम फी सबीलिल्लाह का मसल हब्बा अंबतत सबा सनाबिला फी कुल सुंबलतिम मिअत हब्बा वल्लाह युज़ाइफु लिमन यशाउ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मिसाल दी मसलुल लज़ीना युन्फिकूना अमवालहुम फी सबीलिल्लाह जेरे अल्लाह दे राह दे अंदर खर्च करे ने खर्च करना ए वे पैगंबर दे सेरा दा इक पहलू ए के जेरे पैगंबर ने सखावत इतने के दे मिसाल लेते गया देसा दे अंदर इतने तहवा तेज नहीं होंदे जितनी अल्लाह दे पाक पैगंबर सखी इतने तेज आएन सखावत करन आले आएन जेरे चीज घर दे अंदर आंदी है अल्लाह दे पाक पैगंबर दे नु ए दरवेशा दे ए असहाब ए सुफा दे अंदर तकसीम कर रहे वो वद जात ओ देवण आली क्योंकि रोजे दे माले जो आए हजरत फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हालांकि बड़िया मुद्दा बाद घर दे अंदर नवा जोड़ा आए ओ वे शादी दा देखो कुर्बानी खर्च करण देखो दिल दे अंदर आदियन ख्याल द
बताए आया। आखिर मैं अपना वह नवा कपड़ा जेब तन चकरे दिया जेरे पुराने लामने तमा ए बन के ले आंदिया। लेकिन जिरन कुरान दे उते नजर मेरी आई अल्लाह जो आखे जब तक प्यारे चीज खर्च ना करे सो वक्त तक नेकी नेकी नहीं बढ़नी नहीं बनगी। इस वास्ते वो खादिम या खादमा को या अपने उन्होंने मासूम बच्चों के हाथ के अंदर वो नवा जोड़ा दे छोड़ा वन्यो वन्यो सैल की जरूरत पूरे देवे। मेरा बंदोबस्त करने वाली जात खुदा दी वाकया तन इहो जिहा बंदोबस्त हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला ने किया। सारी दुनिया अज तक मिसाल देवन वास्ते तैयार जिन्हां दा तवक्कल जिन्हां दा भरोसा रब दी जात दे उते ओ कदे मार नहीं खांदा हुंदा क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत जो फरमाए वा मैं आए मन दा लफ्ज़ ना उठा यत्तक अल्लाह आए जेरा शख्स अल्लाह रब्बुल इज्जत कन डर गया तकवा इख्तियार चकेता उंदी जात दे उते भरोसा च रखो कहे दुनिया दे जींदे या मुर्दे दे उते को आस्ते उम्मीद नहीं लगी रब दे उते आस्ते उम्मीद लगी रही है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाए असा इहो जे उंदे रिज़्क दा दरवाजा खोलने क्योंकि गुमान भी नहीं आवना गुमान भी इहो जे जादो तो इस वास्ते तो अल्लाह दे पाक पैगंबर फरमाए जरा ज्यादा अगर जिक्र ला हौला वाला कुव्वत इल्ला बिल्ला। और एक हदीस दे अंदर आंदे जरा इंसान अस्तगफार ज्यादा पढ़दा रहंदे हर अस्तगफिरुल्लाह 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 या ला हौला वाला कुव्वत इल्ला बिल्ला। अल्लाह रब्बुल इज्जत उंदे रिज़्क दा बंदोबस्त इहो जे याद कर देंदे ने उंदा वहम गुमान भी हां शर्दी आए जरा भरोसा दी जात दे उते होवे तवीजा दे उते नाए या दूजे दे उते आस्ते उम्मीद नहीं लगी आस्ते उम्मीद उंदे खुदा दे उते लगी होई है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इहो जई जातों दे रिज़्क दा इंतजाम कर देंदे ना ए अगर खर्च एक दाने दे बराबर लदना दे उते के ते स अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाए का मसाले हब्बा है मसाले हब्बा हब्बा के एक दाने को दाणा कणक का तो डिठा है ना या उस हुंदा या ज्वार दा या बाजरे ज्वार बाजरे तक सर कर नहीं ये रिठाए तो डिठे ने हब्बा एक दाणा। अल्लाह शर्त ए नहीं ले हां बाज मकाम दे उते शर्त लईए बाज क्योंकि बाज खर्च करना फर्ज है बाज मकाम दे उते खर्च करना वाजिब है बाज मकाम दे उते खर्च करना सुन्नत है बाज मकाम दे उते खर्च करना मुस्तहब है। अगर अल्लाह ने हिम्मत और ताकत दी थी फर्ज जरूरी उ वक्त खर्च कराने जी मिसाल के तौर पर जकात है अल्लाह ने माल और दौलत अदा की थी साढ़े सात तोले सोना है या साढ़े बवंजा तोले चांदी है। अगर इतना नहीं निसाब तो थोड़ा सोना तो थोड़ा चांदी है कि अगर उन्होंने कीमत बनाओ तो साढ़े बवंजा तोले चांदी की कीमत को पहुँचती है वत भी चालीसवा ये तेरे उत्ते अदा करना के है फर्ज है जरूरी है अगर अदा न करे से तो ये सारा साल तेरा जुर्म लिखा वे इवे अल्लाह ने तेको फसल अदा की ते ना उन्दे विचो के है वीवा है अगर अदा न करे से वीवा वीवी ट्राली वीवी बोरी वीवा हिस्सा तो वत ये सारा जेरा तेरा माल और दौलत हो सी ये सारा तेरा अगर खासे ताई हराम दा हो सी पाक करण दा एक जरिया है। अल्लाह ने हिस्सा मुकर्रर कीते कि अगर ये खर्च करे से जा वो कुल दे उते अल्ट्राली पंजाली सब कुछ काट छाट के नहीं लेबरा ट्रैक्टर ये फिलाना खर्चा नहीं नहीं कुल दे उते जेरा से प्यार ते को मिले तो उतो आए उन्दे विच जितने पैसे आए ना वत जितनी जमा पूंजी बनी है लेबर नहीं ट्रैक्टर नहीं चाह मिठा नहीं मिठाई नहीं फिलने जाए नहीं ये चीजा काट के जा खाद है हल है मेहनत है मजदूरी है फला है फला है हत्ता के जी ये क्यों नहीं पानी वाला हिस्सा क्यों नहीं वो ही अपने ते फायदे वास्ते रखे ना। हाँ अगर अधिया दाम है मुजेर गिरी दे उते है तो जितना कुल था है मिसाल तौर पर 10 लाख था है पांच मुजेर गिरी दे हिस्से दे अंदर पांच तेरे दे अंदर तो ये पांच दा तू पांच दा ओ कट सी ये चीज़
के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाए मिम्मा जो कुछ मैं दिते उनके कुछ हिस्सा मैं मुकरर किए हाँ भी हाँ तू अदा च कर ये जितना बाकी बचे ये सारा साल खा रहा था तेरी रोजी के अंदर ही बरकत होनी है तेरे खावन के अंदर ही बरकत होनी है तेरे माल के अंदर ही बरकत होनी है ते हलाल खासे रहा अगर वीहवा सही तरीके नाल अदा न की तो सारा साल हराम खासे वादो को घुण भी लगने चोर भी आवने न डाकू भी आवने न सब कुछ होने वादा ऐ कहे ना कहे तरीके नाल तो निकलना तो जरूर है ना खर्च तो जरूर थी वैसे अगर खर्च करे से चा शरीयत दे मुताबिक दसावे तरीके दे मुताबिक ता उन्दे अंदर बरकत आवेंगी माल भी इस वास्ते अगे भी सुनते रहते सिर्फ मुशरिक दी ज़बीहा हराम नहीं मुशरिक दी ज़बीहा हराम नहीं बल्कि ए माल जरा अगर उन्दे विचो अगर इतना अल्लाह ने सोना और चांदी अता की थे बैंक बैलेंस मौजूद है साल बाद उन्दे उते 40वां है ए नहीं अदा करेंदा तो ये भी सारा साल हराम पिया खांदे अगर फसल थाएन ते उन्दे विचो वीमा अदा नहीं कीता ए हुण जेरी जमा पहुंची पाई वे खास है ता भी हराम खास है पीसे ता भी पैसे नाल जो कुछ खरीद करे से वो हराम खास है हत्ता कि अगर कपड़े पैसे नाल घिन से तो कपड़े हराम ना हो रहे ता तो अल्लाह दे पाक पैगंबर फरमाए इंसान दुआ मंग दे ते अल्लाह दी तरफ आंदे अन्ना युस्तजाब लहा मैं दी दुआ किवें कबूल करा मता मो हराम उन मशरब हराम उन अल्लाह दे पाक पैगंबर फरमाई दा खावना हराम दा पीवना हराम दा मलबस हराम उन इंदा पावना हराम दा ए पावना खावना पीवना हराम किवें बन दे इवें बन दे अल्लाह ने माल दौलत अता कीते उंदे विचो हिस्सा मुकर्रर शुदा कढ़ा ना वंजे अल्लाह दे नां दे उते ता हुण ए सारा माल हराम दा बणवे सी उंदे नाल सौदे चाहे कटवी दे घिनावे या कोई दूजे तरीके दे घिनावे फल फरूट घिनासे या पावण दा कपड़ा क्यों सियाले उन हाले दा क्यों ना घिनावे पीवण दे कोई शरबत वगैरह बोतल क्यों ना घिनावे जेंदे विचो अल्लाह दा हिस्सा नहीं निकता होया ए सारा हराम दा है तो हुण पीवण खावण पावण सारा कुछ हराम दा तो इस वास्ते हुण सोचे बरकत की तो आमणी है सर सब कुछ जरण यो थे वैसे अल्लाह दे पाक पैगंबर हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा देना रोजाना दो फरिश्ते आए रोजाना दो फरिश्ते अल्लाह दे हुक्म दे मुताबिक तल्ला ते आंदन ओ एक ए दुआ करने या अल्लाह जेरे तेरे नां दे उते खर्च करें दिन उन्हां दा माल वधा है उन्हां दा माल वधा नू जा ए तू पर दुआ करें दे या अल्लाह जेरा तेरे नां दे उते खर्च नहीं करें दा उदे माल को तबाह कर है माल को इहो जही मुकद्दस जमात है पाक जमात जिना गुनाह दा उन्हां को वहम गुमान ते ख्याल ही कदे आया अज दुनिया दे अंदर आदे यार इदी बद दुआ कण बच है बद दुआ कण भाई नेक इंसान ने इदी बद दुआ कण के करे बच ते इहो जे मुकद्दस जमात जिना दे अल्लाह ने खैश दा मादा पैदा कीता ही ओए नहीं ओए इंसान दे ओ माल दौलत जेरा खर्च करेंदे अल्लाह दे राह दे उते ओ फरिश्ता दे या अल्लाह इदा माल दौलत वधा इदा माल दौलत वधा वदे ते जिना खर्च नहीं कीता ओ आदे या अल्लाह इंदे माल दौलत को तबाह बर्बाद कर जिना इहो जे बददुआ करन वात खुद सोचो ओ जनम बददुआ लगदी है कहे ना कहे तरीके नालो माल निकलदा जरूर है अल्लाह दे पाक पैगंबर हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सखावत दे अंदर भी बेमिसाल हैं इबादत दे अंदर भी बेमिसाल हैं रियासत दे अंदर भी बेमिसाल हैं हर चीज दे अंदर बेमिसाल हैं उन्हें अपने हत्थां नाल खर्च करके दिखाया समझाया पढ़ाया अपने असहाब को तरीके नाल अल्लाह ने खुद मिसाल ले के समझाया इंसान आ मैं सारा माल ना दा कमा साले हब्बा एक दाने दे बराबर अगर इतना तय खर्च कीता ए दाना खर्च बया करें ने अंबा तत सबा सना बेला फी कुल्ले सुम बोला
हां लर बोलिया फरमाए देख दसाई एक दाना आंदे वा तू दाने दे विचो मैं जेरे वेले ओ होशा कड़ेंदा वा तू ओदे ओते मैं के करेना साबा सना बेला साथी यो जियां कोंपला लग वेंदी है ना वा तू ना दे ओते मैं इतना बासना करे दा मेया तो हब्बा सौ दाना प्या लगदा आंदे ताए ता एक दाना सटे मैं एक दाने कण सौ दाना प्या बने ना एक दाने कण सौ दाना अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाए ए ता मैं इंसान को समझावण दे खातिर मिसाल दे मगर ना मेरी रहमत ते फजल बहु दूर ए ता एक दाना खर्च कीते से मैं दे समझावण दे खातिर मैं आदा मेरा तो हब्बा मेरा सौ को आदन मैं को सौ दाना चबने ना नहीं नहीं बल्कि ओदे इखलास दे मुताबिक अगर मेरी रजा मकसद है इखलास दिल दे अंदर जितना ज्यादा होने जिवें अल्लाह दे पाक पैगंबर ही फरमाए जन्नत दे अंदर हर एक दा मकाम और महल जुदा होने चार दीवारी ता जन्नत दे कौनी है जिवें शहर बना होंदे उंदे अंदर हर एक दा मकान ते महल जुदा जुदा होने जितना दुनिया दे अंदर इंसान ने इबादत कीती है ओदी इबादत दे अंदर जितना खुशबू होने जितना खुशबू होने जितनी अल्लाह नाल लगाव होने जितना इखलास होने जितना अल्लाह दी रजा मौजूद होनी है ओदे रजा और ओदे इखलास दे मुताबिक ओदी इबादत दे मुताबिक जितनी इबादत ज्यादा होनी है अल्लाह ने जन्नत दे अंदर महल भी उतना उच्चा अता करने हां जन्नती तो सारे जरूर हो सन लेकिन कहे दा महल यकूत मरजान नाल बना होया कहे दा महल पत्थरा नाल बना होया कहे दा महल केरी चीज नाल किस वास्ते इस वास्ते के दुनिया दे अंदर इबादत दे अंदर ही फर्क है ते जितना इखलास ज्यादा जितना अल्लाह दी रजा ज्यादा जितना अल्लाह दे उते भरोसा ते तवक्कल ज्यादा जितनी इबादत ज्यादा उतना मकान ते महल भी आला मिलने वत मकान ते महल दे अंदर जेरे मकीन होने जेरे नौकर ते चाकर इंसान को मिलने ना जेरे थां ते भांडे क्योंकि ये भी मकीन वास्ते जरूरी है ना जेरे मिलने ना उना दे अंदर वे फर्क होने जिवे दुनिया दे अंदर एक गरीब दे नौकर ते चाकर होवे ना एक मालदार दे नौकर ते चाकर होंदे ना एक गरीब दे घर दे अंदर थां ते भांडे टूटे फ्रुटे पए होंदे ना मालदार दे घर दे अंदर आला किस्म दे थां मौजूद होंदे ना अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाओ ईमानदार दुनिया दे होते कै बैदा मत थिंदा मथा दे के अपना रुखा ना पिया भने मैं अल्लाह ने जितना ते को अता की दे तू इबादत दे अंदर जोर दितिया आखिर दे अंदर जरन आखरत दे अंदर से जन्नत दे अंदर मैं ते को जेरे मकान देवने ओ भी आला ता करने मकान दे अंदर जेरे मकीन देवने ना मकीन जानते वे मकीन के को आदे आज मकान को आबाद करने ना आए मकान ता आला किस्म दा बना खड़ा होवे ते उन आबाद करना ले ना होवे ना आए बात भी चास ना आए बात भी चास रही हां देना वीरान जा लग देना अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाए वत मयो जे रखे न हुरुल मकसूरातन आए फिल खियाम वत यो जे मिल नी ना होरा मकीन भी आला ता करना ना ओ था ते भांडे भी आए आप खोरे कुरान दे अंदर तज़किरा है ना आप खोरा कुरान पढ़ के तो देखो ना वो देखो वत सारी चीज आंदी के वे नहरा भी आला ता कर लेन सारा कुछ आला होने गिलमान भी मेरे नौकर चाकर होसे खूबसूरत किस्म दे लड़के होने वो इंसान की जिंदगी दी खिदमत दे अंदर होसे ना ए हर एक दी इबादत दे उते आनी है जितनी इबादत ज्यादा उतना महल उतने बकीर उतने थां बांडे उतने फल उतने सारे मेवाजात उतने खिलमान उतने उदे सारियां जरूरतां मैं आला ता कर छोड़नी है ना अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाए हां हां खर्च करण दे अंदर जितना इखलास जरूर जरा ज्यादा होवणे मैं तई मिसाल दित्ती है मेया तो हब्बा हिकण मैं साव बणे सा बल्कि वल्लाहु युज़ाइफ़ु लिमन यशा
हाँ हाँ मैं अल्लाह जितना चाह साई को वधाई रख सा वल्लाहु युज़ाए भोले मैं अशा जितना इखलास हो ये खर्च आज भी आ करें दे है अगर क्या मत तक मैं दे वल्लाहु युज़ाए भोले मैं अशा मैं दे उमना में अमाल दे अंदर को क्या करे सा वधाई रख सा वधाई रख सा वधाई रख सा वल्लाहु युज़ाए भोले मैं क्योंकि अल्लाह दी चाहत दा तक को पता कहानी अल्लाह ही जान दे ना कितनी मशीहत और चाहत है अल्लाह दे और अल्लाह जितना ऊंची जात है तो उनकी चाहत भी उतनी ऊंची है वल्लाहु युज़ाइफु लिमन यशा जितना चासा मैं को वधाई रख सा तू एक रुपया खर्च कर अल्लाह रब्बुल इज्जतों को वधाई रख सेना आए वधाई रख सर वधाई इस वास्ते हुक्म केंदे वास्ते है आए ये नफलिया ना नजर मनना या रोजा दी नजर मनना ये गरीब गुरबा वास्ते है ये उन्हें वास्ते अगर अल्लाह ने माल दौलत हिम्मत और ताकत नहीं दी थी वो अगर मुसीबत परेशानी डूखर तकलीफ आए ताकि या अल्लाह अगर मेरी हिम्मत और ताकत ने अदा की थी इतने नफले पढ़ सा इतने रोजे रख सा ते ए अगर जे को अल्लाह ने माल और दौलत अल हिम्मत और ताकत दी थी तो उनके वास्ते नजर न्याज माल दी मनना जरूरी ओदे वास्ते के माल दी नजर नियाज मनने या अल्लाह इतना माल खर्च करे सा इस वास्ते इनका को सोचना चाहिदा है लेकिन इंसान क्योंकि पता ही था ही लगने ना होंदा पता ही इथा ही लगने जरन अपने हत्था दी कमाई अल्लाह दे राह दे उते खर्च करे सी उनु ज़हन दे अंदर वसवसे ते ख्याल आसे ना वडा औखा दौर आंदा वे दे ते अगर बाल वध गए ते उना दी जरूरतां वध होए सी ते फलां फलां थी वे सी शैतान उनु ज़हन दे अंदर सटे से किया किथे ए ना वंजी तू गरीब थी वने वत तू के कण वदा मंग से ई वास्ते जमा करेंदा रहे अल्लाह रब्बुल इज्जत ही उंदा शिकवा शिकायत कीते के जेरा इंसान माल जमा कर कर के गिन गिन के रखी आंदे अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाए तू गिन गिन के रखी आंदे एक ओ टाइम आसिया के ई माल भी कम आवना नहीं ए तो वो सी आग अगर ज्यादा गया तो कबर तक वे सी आना माल आई अगर तेरे अजीज अकारिब रिश्तेदार औलादी वो सी जेरी कबर तक वे सी आना लेकिन एक चीज तेरे ओ आलम दुनिया दे अंदर भी फायदेमंद है आलम बरजख दे अंदर भी फायदेमंद होनी है और आलम आखरत दे अंदर भी के है फायदेमंद होनी है ओ है ईमान ते अच्छे अमल और अगर पर अपने हत्था नाल अल्लाह ने ते को हिम्मत और ताकत दी थी खर्च करके गाए ए इहो जे तेरा दोस्त है के तेरे नाल होवणे अल्लाह रब्बुल इज्जत साको खर्च करण दी तौफीक अता फरमाए अमल दी तौफीक अता फरमाए आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।